तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे सेशन 2020-2021 की क्लासेस और हम लोग बात करेंगे आज बिजनेस स्टडीज़ के चैप्टर नंबर 1 नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट के बारे में। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरे पास सिर्फ अभी ये बिजनेस स्टडीज़ की पूनम गांधी अवेलेबल है जो आपको दिख रही होगी। ये आपका न्यू बुक है 2020-2021 सिलेबस के हिसाब से है। इसके अलावा मैं आपकी एनसीईआरटी बुक और संदीप गर्ग की बुक, ये दो बुक और यूज़ करता हूँ आपके लिए कंटेंट्स के लिए। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास लॉकडाउन की वजह से ये पूनम गांधी अवेलेबल हो पाई है, स्पेसिमेन कॉपी है। तो जल्दी हम लोग अपडेट हो जाएंगे बाकी उन दो बुक्स के साथ भी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना पहला चैप्टर। बात करते हैं चैप्टर की। देखो चैप्टर का नाम है नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। जरा चैप्टर का नाम ही समझो। नेचर का मतलब कैसा बिहेवियर है मैनेजमेंट का, यानी मैनेजमेंट साइंस है, मैनेजमेंट आर्ट्स है, मैनेजमेंट प्रोफेशन है, मैनेजमेंट क्या है वो हम लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर। उसके बाद सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस का मतलब इंपॉर्टेंस, मैनेजमेंट क्यों जरूरी है। तो ये दो चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से इस चैप्टर के अंदर हमें पढ़नी है, यानी नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। और पता होना चाहिए कि आखिर मैनेजमेंट क्या होता है। इंटरेस्टिंग चैप्टर है, क्यों है? क्योंकि मैनेजमेंट के बारे में आप लोग ऑलरेडी जानते हो, बट इसका सही मतलब शायद आप लोगों को ना पता हो। देखो तो हम लोग सबसे पहले डेफिनेशन पर ही आते हैं। तो मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस, आपको दिख रहा होगा अकॉर्डिंग टू मॉडर्न कॉन्सेप्ट मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस। सबसे पहली लाइन क्या है कि मैनेजमेंट एक प्रोसेस है। तो प्रोसेस है तो हम लोग बात कर लेते हैं आखिर ये प्रोसेस क्या होता है। प्रोसेस का मतलब होता है स्टेप बाय स्टेप डूइंग ए टास्क, कंप्लीशन ऑफ टास्क। देखो जो भी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होती है, जो भी काम होता है उसको करने का तरीका हमारी प्रोसेस कहलाती है। आप कहोगे सर ऐसे कैसे, समझ में कुछ बातें नहीं आई। देखो मैनेजमेंट के लिए आपने मैनेजमेंट के फंक्शन अभी तक तो नहीं पढ़े, बट मैं आपको बताता हूँ। सपोज करो हमारा ऑब्जेक्टिव है कि ये जो आपको पेन दिख रहा है, मेरे को 20,000 पेन बनाने हैं इस साल के दौरान। कितने पेन बनाने? 20,000। अब ये ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए मैं कौन कौन से स्टेप अपनाऊंगा, ये प्रोसेस कहलाएगी। तो मैं पहला स्टेप क्या अपनाऊंगा? प्लानिंग। दूसरा ऑर्गेनाइजिंग, फिर स्टाफिंग करूंगा, फिर डायरेक्टिंग करूंगा, फिर कंट्रोलिंग करूंगा। ये जो स्टेप बाय स्टेप प्रॉपर सीक्वेंस है ये हमारी प्रोसेस कहलाती है। तो मैनेजमेंट सबसे पहली चीज तो क्या है? प्रोसेस है। किस चीज की प्रोसेस है? ऑफ गेटिंग थिंग्स डन, जिससे हमारे जो काम है वो कंप्लीट हो जाए। काम कैसे कंप्लीट हो जाए? विद द एम ऑफ अचीविंग गोल्स, जिससे जो हमारा ओवरऑल गोल है, जो ऑर्गेनाइजेशन का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है, वो हमारा अचीव हो जाए। जैसे यहाँ पर हमने गोल क्या रखा था कि 20,000 पेन ही हमें बनाने हैं एक साल के दौरान। चलो गोल अचीव हो जाए। गोल कैसे अचीव हो जाए? इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। तो ये यहाँ पर दो एक नए शब्द और आ गए, एक तो इफेक्टिवली और दूसरा एफिशिएंटली। चलो तो पहले डेफिनेशन देख लेते हैं एक बार दोबारा से। मैनेजमेंट क्या है? पहली चीज एक प्रोसेस है। किस चीज की प्रोसेस है? थिंग्स डन विद द एम ऑफ अचीविंग गोल्स। काम हो जाए, कैसे काम हो जाए? जिससे हमारा ओवरऑल गोल अचीव हो जाए। गोल कैसे अचीव होगा? इफेक्टिवली भी और एफिशिएंटली। तो कुल मिला के इस डेफिनेशन में तीन जो मेन पॉइंट्स आए वही, पहली चीज तो एक प्रोसेस है, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। प्रोसेस तो आप समझिए स्टेप बाय स्टेप जो अब मैंने आपको अभी बताया। इसके बाद दो वर्ड है इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। जरा इनकी हम लोग बात कर लेते हैं। देखो इफेक्टिवनेस का मतलब होता है काम समय पे पूरा हो जाए, और एफिशिएंसी का मतलब होता है कि काम समय पे पूरा तो हो जाए विथ ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, या हम कह सकते हैं मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, कि रिसोर्सेज का, संसाधनों का पूरा उपयोग हो। या हम कह सकते हैं इन कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। कॉस्ट बेनिफिट समझते हो, जिसमें कम से कम कॉस्ट आए। देखो जनरली क्या है, जैसे हमारी जो बिजनेस है वो ये बुक बनाने का है। अब ये जो बुक बनाने का हमारा बिजनेस है, तो हम दिन की कम से कम 5,000 बुक्स बनाते हैं। तो जो 5,000 बुक्स हम दिन की बना रहे हैं, हमें कैसे बनानी पड़ेंगी? हमें बनानी पड़ेगी कॉस्ट बेनिफिट के हिसाब से। कॉस्ट बेनिफिट समझते हो कि पर यूनिट के हिसाब से कॉस्ट कम आनी चाहिए, तभी तो हम इसे बेच के फ़ायदा कमाएंगे। तो बुक्स बनाने में हमें इफेक्टिवनेस चाहिए, एफिशिएंटली चाहिए। हमें चाहिए एफिशिएंटली का मतलब कम से कम कॉस्ट में ये बुक बन जानी चाहिए। यानी जो डेली रूटीन नेचर की चीज़ें हैं, जो डे टू डे आपको करनी है, जिन पे हमारा पूरा प्रोडक्शन डिपेंड है, उनमें आपको एफिशिएंटली होना ही पड़ेगा, एफिशिएंट होना ही पड़ेगा। बट जो आपका नॉन रूटीन नेचर का है, या जो चीज़ें कभी कभी करनी पड़ती हैं, वो हमारा इफेक्टिवनेस भी होगा तो भी चलेगा। ठीक, तो इफेक्टिव एफिशिएंटली दो चीज़ समझ गए। इफेक्टिवनेस का मतलब काम समय पे पूरा हो जाए, कॉस्ट भले ही कितनी आए, और
एफिशिएंटली का मतलब कि काम समय पे पूरा हो जाए विथ मिनिमम कॉस्ट और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। देखो हम लोग मीनिंग देख लेते हैं सबसे पहले दोनों की। तो इट रिफर्स टू, यानी इफेक्टिवनेस रिफर्स टू कंप्लीटिंग द टास्क ऑन टाइम। इफेक्टिवनेस का मतलब कंप्लीटिंग द टास्क ऑन टाइम, नो मैटर वॉट एवर द कॉस्ट है। कोई मैटर नहीं करता है कॉस्ट कितनी आती है, ये है आपका इफेक्टिवनेस। जबकि एफिशिएंसी में इट रिफर्स टू कंप्लीशन ऑफ टास्क, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज एंड इन कॉस्ट इफेक्टिव मैनर। ठीक। सेकंड पॉइंट, ऑब्जेक्टिव, क्या उद्देश्य होता है, क्या इफेक्टिवनेस का उद्देश्य होता है, क्या एफिशिएंसी का। तो इफेक्टिवनेस का टू अचीव द एंड रिजल्ट, हमारा एंड रिजल्ट ओवरऑल अचीव हो जाना चाहिए, ये आपका इफेक्टिवनेस, यानी हमारा काम कंप्लीट हो जाना चाहिए। जबकि एफिशिएंसी का टू कंडक्ट कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, हमें कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कंडक्ट करना, ये हमारा एफिशिएंसी। फिर है मेन कंसीडरेशन, तो मेन कंसीडरेशन यानी बदले में हमारा क्या मिलेगा, तो डूइंग द राइट टास्क, यहाँ पर राइट टास्क होगा हमारा कंप्लीट, यहाँ पर डूइंग द राइट टास्क इन राइट वे, सही काम को सही तरीके से करना, ये आपका एफिशिएंसी कहलाता है। जबकि इफेक्टिवनेस का मतलब काम सिर्फ हमारा सही तरीके से पूरा हो जाए आपका। तो ये दो सब समझ गए। एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए इफेक्टिवनेस एफिशिएंसी दोनों ही जरूरी होते हैं। मैंने अभी आपको बताया जो रूटीन नेचर की चीज़ें हैं जिनके ऊपर पूरा आपका प्रोडक्शन डिपेंड है, वहाँ आपको एफिशिएंसी होना ही चाहिए। अगर एफिशिएंट नहीं हो, प्रोडक्शन कॉस्ट ज़्यादा आएगी, आप बिजनेस नहीं कर पाओगे, वहाँ आपकी एफिशिएंसी चाहिए। बट जो कभी कभार वाली चीज़ें हैं, जो नॉन रूटीन नेचर की चीज़ें हैं, वहाँ आपको इफेक्टिव होना ही पड़ेगा ताकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम ना रुके, काम चलता रहे। तो हम कह सकते हैं, आप लोगों ने एक तराजू देखी है, तो तराजू के दो पहलू होते हैं, एक पे आप जिस पे वेट रखते हो, एक पे जिस पे आप सामान रखते हो। तो ये दो पहलू हैं किसके, मैनेजमेंट के। एक साइड है इफेक्टिवनेस, एक साइड है एफिशिएंटली। अगर एक ज़्यादा हो गया तो फिर ये ऊपर हो जाएगा, यानी फिर डूब जाएगी हमारा ऑर्गेनाइजेशन। तो इनके बीच में बैलेंस होना काफ़ी जरूरी है। या हम कह सकते हैं, आप लोगों ने कॉइन तो देखा है, ठीक, कॉइन एक साइड हेड एक साइड टेल। अगर हेड या टेल में से एक किसी को हटा दिया जाए तो क्या कॉइन की कुछ वैल्यू रह जाएगी? आप कहोगे सर नहीं रह जाएगी। सेम यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन से अगर मैनेजमेंट से इफेक्टिवनेस या एफिशिएंसी में से एक किसी को हटा दिया जाए तो यहाँ पर मैनेजमेंट किसी काम का नहीं रह जाएगा। ठीक। तो एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए, मैनेजमेंट के लिए इफेक्टिवनेस एफिशिएंसी दोनों ही बहुत जरूरी है। तो देखो जरा, हम लोग कंक्लूजन पे आते हैं, या इसी को हम लोग बोल सकते हैं रिलेशन बिटवीन एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस। देख लो जरा, तो इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी आर इक्वली इंपॉर्टेंट एज बीइंग इफेक्टिव मीन्स। तो देखो इफेक्टिव का मतलब क्या है, कंप्लीटिंग द टास्क, बट इट इज़ नॉट एनफ टू जस्ट कंप्लीट द टास्क। कंप्लीट टास्क कर लो, ये आपका इफेक्टिवनेस है, बट काम सिर्फ कंप्लीट हो जाए इससे भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन नहीं होनी चल पाएगी। तो इट मस्ट बी डन करेक्टली विदाउट एनी वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज। तो हमारा काम हो तो जाए बट बिना किसी रिसोर्सेज के वेस्टेज के, तो ये हमारा एफिशिएंसी। तो हम कह सकते हैं इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी आर दी टू साइड्स ऑफ सेम कॉइन। एक ही कॉइन के दो साइड या दो पहलू हैं, वन विदाउट अदर इज ऑन नो यूज। अगर एक को हटा दिया जाए या एक ना रहे तो दूसरे का भी कोई इस्तेमाल नहीं रह जाएगा। ये है हमारे मैनेजमेंट में इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। बात समझ गए नहीं? अभी मैं आपको देखो, ये जो भी मैं आपको करवा रहा हूँ, पहली चीज़ तो पीडीएफ में मैं आपको लिंक दे दूंगा, तो आप इसे डाउनलोड आसानी से कर लेना। दूसरी चीज़, अभी लास्ट में मैं आपको केस स्टडीज़ भी सॉल्व करवाऊंगा, तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहें, बस अच्छे से समझते हुए चलें, रटने की कोशिश ना करें। चलो, तो अब आ जाते हैं फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। तो सबसे पहला गोल ओरिएंटेड। जो मैनेजमेंट होता है ये एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, यानी जो एट द एंड रिजल्ट जो हमने सोच रखा है, एंड रिजल्ट को अचीव करने के लिए हम लोग सहारा लेते हैं मैनेजमेंट का। सेकंड पॉइंट, मैनेजमेंट मल्टी डायमेंशनल होता है। मैनेजमेंट कैसा होता है? मल्टी डायमेंशनल। मल्टी का मतलब बहुत सारी, डायमेंशंस का मतलब शाखाएं। तो मैनेजमेंट की बहुत सारी शाखाएं होती हैं, जिसमें 3 शाखाएं हमें यहाँ पर पढ़नी है, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल और मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस। जरा बात कर लेते हैं पहले तो मैनेजमेंट ऑफ पीपल की, यानी लोगों का मैनेजमेंट। ये बात तो आप समझते हो, ठीक। वर्कर्स का मैनेजमेंट करना पड़ता है आपको, हर एक लेवल पे मैनेजमेंट करना पड़ेगा आपको लोगों का। तो मैनेजमेंट ऑफ पीपल। मैनेजमेंट ऑफ वर्क का मतलब काम का मैनेजमेंट। एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कौन कौन से काम होते हैं? प्लानिंग होता है, ऑर्गेनाइजेशन होता है, स्टाफिंग होता है, डायरेक्टिंग होता है, कंट्रोलिंग होता है। यहाँ पर आपको मैनेजमेंट चाहिए। और तीसरा, मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस। ऑपरेशंस का मतलब जो बिजनेस ऑपरेशंस चल रहे हैं, ऑपरेशन कौन चल रहे हैं? रॉ मटेरियल से कन्वर्ट होकर फिनिश गुड बन रहा है, इसके बीच की जितनी भी प्रोसेस हैं उन सब के बीच मैनेजमेंट, ये आपका कहलाता है मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस।
तो मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशंस, और मल्टी डायमेंशंस में कौन कौन सी डायमेंशंस है? मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल और मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस। तो याद हो जानी चाहिए बातें। नेक्स्ट पॉइंट है मैनेजमेंट इज परवेसिव। परवेसिव का मतलब होता है यूनिवर्सल। यूनिवर्सल का मतलब होता है कि मैनेजमेंट ऐसा नहीं है सिर्फ बिजनेस में ही काम आए, स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, क्लब्स हैं, या फिर चलो ये सब बात तो ठीक है, इंडिया है यहाँ पर भी मैनेजमेंट करना है, वर्ल्ड में किसी भी जगह चले जाओ वहाँ पे भी मैनेजमेंट। यानी ये मैनेजमेंट एक ऐसी चीज़ होती है जो हर जगह एप्लीकेबल होती है, ये यूनिवर्सल होती है। आप कोचिंग पढ़ा रहे हो तो कोचिंग में भी मैनेजमेंट चाहिए, आप गेम खेल रहे हो कोई भी, गेम में भी मैनेजमेंट चाहिए। यानी मैनेजमेंट कैसा होता है? परवेसिव होता है, यूनिवर्सल होता है। नेक्स्ट पॉइंट, मैनेजमेंट एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है। ऐसा नहीं है आज हमने मैनेजमेंट कर लिया तो बस हो गया हमारा उद्धार, ऐसा नहीं है। कल फिर हमें मैनेजमेंट करना पड़ेगा, एक साल खत्म हो गया, दूसरे साल फिर ऑब्जेक्टिव बनाएंगे, फिर मैनेजमेंट करना पड़ेगा। फिर है मैनेजमेंट इज ग्रुप एक्टिविटी। देखो कभी भी एक सिंगल पर्सन का मैनेजमेंट नहीं करना पड़ता है। मैं अकेला एक इंसान हूँ, क्या मेरा मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है? यार मैं तो कहीं भी कैसे भी बैठ जाऊँ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। जब जहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, जहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं, मैनेजमेंट की ज़रूरत वहाँ पर पड़ती है। तो हम कह सकते हैं मैनेजमेंट कैसे एक्टिविटी है? ग्रुप एक्टिविटी है। एक अकेले इंसान के सोचने से, एक अकेले इंसान के करने से मैनेजमेंट नहीं हो पाएगा। ठीक, उसके बाद मैनेजमेंट इज डायनेमिक। डायनेमिक का मतलब चेंजिंग। चेंजेबल आप समझते हो कि अगर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई भी चेंजेस करना चाहते हो तो मैनेजमेंट के द्वारा ये पॉसिबल है। लेकिन अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं होगा या मैनेजमेंट नहीं होगा बिल्कुल भी, तो हम कहीं पे चेंजेस नहीं कर पाएंगे। और लास्ट है मैनेजमेंट इज इंटेंजिबल। देखो मैनेजमेंट कोई भी एक फिजिकल चीज़ नहीं होती है जिसे हम लोग टच कर सकें या जिसे हम लोग बिल्कुल प्रॉपर तरीके से, बस मैनेजमेंट को हम फील कर सकते हैं, मैनेजमेंट को हम देख सकते हैं। वो भी देख कह सकते हैं कि वहाँ के क्रियाकलाप, काम को देख के हम बोल सकते हैं कि हाँ मैनेजमेंट ठीक है यहाँ का। ठीक, तो मैनेजमेंट इंटेंजिबल होता है जिसे हम टच नहीं कर सकते। इसके बाद आते हैं केस स्टडीज सिर्फ इतने टॉपिक की। यानी अभी जो हम लोगों ने टॉपिक पढ़े, रिपीट कर देता हूँ मैं आपको दोबारा से। मैनेजमेंट की डेफिनेशन पढ़ा, उसके बाद इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी के बारे में पढ़ा, इसका कंक्लूजन और फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ा सिर्फ हमने इस वीडियो के अंदर। तो अब जल्दी से आ जाते हैं हम लोग इनकी केस स्टडीज़। 5 क्वेश्चंस हैं, 3 छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, 2 आपके थोड़े से बड़े क्वेश्चंस हैं। तो मैं आपको टॉपिक वाइज केस स्टडीज़ करवाते आऊँगा। जो 1 मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे उनके लिए एक लास्ट में एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा जिसमें 25 से 30 1 मार्क्स क्वेश्चन होंगे, जिससे आपका चैप्टर अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास आपको सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, ड्यूरिंग फेस्टिवल सीजन। और क्वेश्चन कहाँ से लिया है? पूनम गांधी बुक, मैंने आपको बताया न्यू वाली, इसी से है। बुक है आपके पास तो बुक से पढ़ लो, बट मुझे पता है बुक से पढ़ना होता तो आप वीडियो क्यों देखते। ठीक, तो देखते जाओ मेरे साथ, समझते जाओ। तो ड्यूरिंग फेस्टिवल सीजन एबीसी लिमिटेड रिसीव्स ए न्यू ऑर्डर ऑफ 10,000 मोबाइल फोन्स टू बी डिलीवर्ड इन 10 डेज। एबीसी लिमिटेड के पास एक ऑर्डर आया। ऑर्डर क्या आया कि उसे 10,000 मोबाइल फ़ोन्स बना के देने हैं, वो भी कितने दिन में? 10 दिनों के अंदर। चलो हुआ क्या? फेलिंग विच द कॉन्ट्रैक्ट विल बी नल एंड वॉइड। अगर फेल हुए तो कॉन्ट्रैक्ट हमारा नल हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा, यानी कॉन्ट्रैक्ट किसी काम का नहीं रहेगा, नुकसान हो जाएगा। टू कंप्लीट दिस प्रोडक्शन मैनेजर प्लान टू आउटसोर्स द प्रोडक्शन सो दैट कुड बी डिलीवर्ड ऑन टाइम। तो प्रोडक्शन मैनेजर ने क्या किया? इस प्रोजेक्ट को आउटसोर्स किया। आउटसोर्स का मतलब किसी दूसरी कंपनी से बनवा लेना। तो किसी दूसरी कंपनी से हम लोगों ने मोबाइल फोन्स बनवाए, जिससे क्या हुआ? द आउटसोर्सिंग रिजल्ट इन इंक्रीज इन कॉस्ट बाय 30%। अब आउटसोर्सिंग से क्या हुआ? जो कॉस्ट है वो 30% ज़्यादा आई। अब देखो यहाँ पर काम तो कंप्लीट हो गया, बस कॉस्ट ज़्यादा आई। पहला सवाल, मेरा छोटा सवाल, क्वेश्चन बिना पढ़े, ये बताओ इफेक्टिवनेस होगा या एफिशिएंसी होगा? आप कहोगे सर एफिशिएंसी तो होगा नहीं, क्योंकि कॉस्ट बेनिफिट तो मिला नहीं यहाँ पर। यहाँ पर क्या हुआ? सिर्फ इफेक्टिवनेस हुआ कि काम टाइम पे कंप्लीट हुआ, बट एफिशिएंट वे में नहीं हुआ। चलो हम लोग पहला पॉइंट पढ़ लेते हैं। डू यू थिंक द प्रोडक्शन मैनेजमेंट परफॉर्म ड्यूटीज इफेक्टिवली और एफिशिएंटली? तो आंसर होगा आपका इफेक्टिवली, नॉट एफिशिएंटली, क्योंकि कॉस्ट ज़्यादा आई। दूसरा पॉइंट, गिव एनी 2 पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस बिटवीन इफेक्टिव एंड एफिशिएंसी। 2 डिफरेंस लिखने हैं आपको, मैंने अभी 3 डिफरेंस लिखवाए थे, देख लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो, वरना मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, तो आप 2 या 3 डिफरेंस लिख देना। चलो नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन की हम लोग बात कर लेते हैं। सेकेंड क्वेश्चन अगेन, एबीसी लिमिटेड एक गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी सेट द टारगेट प्रोडक्शन ऑफ 100 गारमेंट्स पर मंथ। इनने एक टारगेट सेट किया। क्या टारगेट सेट किया? कि एक महीने में 100 गारमेंट्स बनाने एट द एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 200 पर गारमेंट। और कॉस्ट भी कितनी फिक्स की इनने? 200 पर गारमेंट्स के हिसाब से। ये इनकी प्लानिंग है। आगे देखो क्या हुआ। मोहन ए वर्कर
वर्कड डबल शिफ्ट एंड मैन्युफैक्चर अराउंड 150 गारमेंट्स बट एट द एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 230 पर गारमेंट। मोहन की सिर्फ बात करते हैं, मोहन ने क्या किया, डबल शिफ्ट की, जिससे उसने 100 गारमेंट्स की जगह 150 गारमेंट्स बना दिए, बट जो कॉस्ट इसकी आनी चाहिए 200 पर गारमेंट हमने फिक्स की थी, कॉस्ट कितनी आ रही है, 230 पर गारमेंट। सिर्फ हम लोग मोहन की बात करते हैं, इफेक्टिव है या एफिशिएंट है। आप कहोगे सर कॉस्ट तो 200 आनी चाहिए बट इसकी 230 आ रही है, तो ये एफिशिएंट तो हो नहीं सकता। बट ये बताओ कि इसने टाइम पे काम कंप्लीट कर दिया, 100 यूनिट बनानी थी इसने 150 यूनिट बना दिए, तो हाँ टाइम कंप्लीट कर दिया, तो हम कह सकते हैं ये इफेक्टिव तो है बट एफिशिएंट नहीं है। ठीक, सेकंड पर आ जाओ, मतलब आगे क्वेश्चन, ऑन दी अदर हैंड रवि अनदर वर्कर फोकस्ड ऑन कॉस्ट। रवि एक दूसरा पर्सन है, इसने कॉस्ट पर फोकस किया। अब क्या हुआ, एंड हैंडल रिसोर्सेज वेरी केयरफुल सो ही मैन्युफैक्चर 90 गारमेंट्स बट द एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 190 पर गारमेंट। इसने 90 गारमेंट्स बनाए, हमने टारगेट कितने का रखा था, 100 गारमेंट्स का, तो इसने तो काम टाइम पे कंप्लीट ही नहीं किया। जबकि अगर कॉस्ट देखा जाए 200 रुपये पर गारमेंट आना चाहिए, हमने फिक्स की थी, जबकि इसकी कॉस्ट कितनी आ रही है, 190 पर गारमेंट। तो हाँ ये एफिशिएंट है, बट जब काम ही टाइम पे कंप्लीट ना हो तो क्या ऐसे एफिशिएंट होना कोई फ़ायदा है, तो ये भी हमारा ठीक वर्कर नहीं है। थर्ड वर्कर देख लेते हैं, थर्ड वर्कर मेंटेन्ड द बैलेंस एंड अचीव टारगेट ऑफ 100 गारमेंट एट द एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 200 पर गारमेंट। तो जो थर्ड वर्कर था बिल्कुल सही वर्कर था, जिसने 100 गारमेंट्स बनाए भी, और कितने कॉस्ट के हिसाब से, 200 पर गारमेंट्स के हिसाब से भी बनाए। तो तीसरे वर्कर को हम कह सकते हैं ये आपका इफेक्टिव भी है, एफिशिएंट भी है, काम टाइम पे भी कंप्लीट किया, और कॉस्ट भी हमने जितना सोचा था उतनी ही आई भी। तो देख लेते हैं पहला पॉइंट, आइडेंटिफाई द क्वालिटी पजेस्ड बाय रवि मोहन एंड व्हाट दे आर लैकिंग। तो रवि और मोहन के बारे में पूछा है कि कौन सी क्वालिटी पजेस्ट की। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं, स्टार्टिंग में पहला इंसान कौन था, ये था मोहन। तो मोहन मैंने आपको बताया था इफेक्टिव है बट एफिशिएंट नहीं है। दूसरा आपका कौन था, रवि था शायद दूसरा, है ना। तो रवि ने तो 90 यूनिट्स बनाई थी, तो ये आपका एफिशिएंट है बट नॉट इफेक्टिव, तो इसने टाइम जो काम है वो टाइम पे कंप्लीट नहीं कर पाए। सेकंड पॉइंट है, व्हाट क्वालिटीज पजेस्ड बाय थर्ड वर्कर। थर्ड वर्कर आपका एफिशिएंट भी है और इफेक्टिव भी है। ठीक, सी पॉइंट, विच वर्कर इज प्रेफर्ड बाय द मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट के द्वारा कौन सा वर्कर प्रेफर किया जाएगा, तो आंसर होगा आपका थर्ड वर्कर, क्योंकि इसने काम टाइम पे भी कंप्लीट किया और मिनिमम कॉस्ट में भी किया, यानी जो कॉस्ट हमने सेटअप की थी उसी कॉस्ट पर इसने कंप्लीट किया। चलो थर्ड क्वेश्चन पर आ जाते हैं, इज प्लानिंग organizing, staffing, directing and controlling applied in the organizations such as schools, club, restaurants, hospitals etc. जैसे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग की जाती है, क्या सेम वैसे ही स्कूल्स, क्लब, रेस्टोरेंट, हॉस्पिटल वगैरह में सब में की जाती है, तो आंसर होगा बिल्कुल। हर जगह प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग हर जगह चलता है, यानी हम कह सकते हैं मैनेजमेंट इज परवेजिव, मैनेजमेंट हर जगह एप्लीकेबल होता है। तो क्या पूछा है, इफ यस विच कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट डज इट सिग्निफाई, एक्सप्लेन दैट कैरेक्टरिस्टिक्स। तो आपका आंसर ही है मैनेजमेंट इज परवेजिव, क्योंकि मैनेजमेंट यूनिवर्सल होता है, मैनेजमेंट हर जगह एप्लीकेबल होता है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन पर आ जाते हैं, द टास्क ऑफ मैनेजमेंट इज टू मेक पीपल वर्क टुवर्ड्स अचीविंग द ऑर्गेनाइजेशन गोल्स बाय मेकिंग देयर स्ट्रेंथ्स, कॉमा होना चाहिए, इफेक्टिव एंड देयर वीकनेस इरेलीवेंट, आइडेंटिफाई द डायमेंशन ऑफ मैनेजमेंट। मैनेजमेंट की डायमेंशन आइडेंटिफाई करनी है। डायमेंशन कौन कौन सी थी, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल, मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। तो इसमें जरा देखो किसकी बात की है, ऑर्गेनाइजेशन गोल्स बाय मेकिंग देयर स्ट्रेंथ्स, वर्कर्स की बात कर रहे हैं, इफेक्टिव अगेन वर्कर की एंड देयर वीकनेस, तो पूरी वर्कर्स की यानी लोगों की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर डायमेंशन हमने 3 ध्यान है, वर्क, पीपल और आपका ऑपरेशन, तो यहाँ पर आएगा मैनेजमेंट ऑफ पीपल। ठीक, और लास्ट पॉइंट है, फिफ्थ क्वेश्चन है, डोमिनोज पिज़्ज़ाज कीप इंट्रोड्यूसिंग न्यू वेराइटी ऑफ पिज़्ज़ाज इन इट्स मेन्यू। अपनी मेन्यू के अंदर ये लोग क्या करते हैं, नई वेराइटीज लेके आते हैं। विच कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट इज हाईलाइटेड इन दिस, मैनेजमेंट की कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हाईलाइट की जाती है। तो कह सकते हैं कि जो डोमिनोज पिज़्ज़ा वाले थे, जो नई कैरेक्टरिस्टिक लेके आए, उसने मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या डोमिनोज पिज़्ज़ाज के अंदर इन लोगों ने चेंजेस किए, और चेंजेस आपको ध्यान होगा, मैनेजमेंट इज डायनेमिक, डायनेमिक वाला पॉइंट याद है, तो ये यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स हाईलाइट की गई है। एक्सप्लेन एनी अदर टू, तो 2 और कैरेक्टरिस्टिक्स आप लोग तो यहाँ पर एक्सप्लेन करनी है। तो मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, मैनेजमेंट इज इंटेंजिबल और मैनेजमेंट इज परवेजिव। तो आप 2 और कोई भी कैरेक्टरिस्टिक्स को एक्सप्लेन कर सकते हो, बट इसका जो मेन हाईलाइटेड है वो कौन सी है, मैनेजमेंट इज डायनेमिक फंक्शन।
तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह मैं आपकी टॉपिक वाइज वीडियोस लेके आता रहूँगा और आपके लिए साथ में जो इस बुक में दी हुई है वो केस स्टडीज़ सॉल्व करवाते रहूँगा। जो बाकी की आपकी एक्स्ट्रा केस स्टडीज़ रहेगी उसको मैं कभी भी जैसी मेरे पास बुक्स अवेलेबल होती हैं मैं उसे कंप्लीट करवा दूँगा। तो फिलहाल फ्रेंड्स इतना ही। मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।